हेलो दोस्तों, तो सीम वेल्डिंग आज हम देखेंगे क्या होता है। सीम वेल्डिंग के अगर आप देखोगे तो एक कंटिन्यूस रेजिस्टेंस वेल्डिंग इसे कहते हैं। इस वेल्डिंग के दौरान हम लीक प्रूफ जॉइंट बना सकते हैं। कुछ इस तरह से अगर आप देखोगे, यहां पर हमारे पास ये एक सीम वेल्डिंग की एग्जांपल है, जिसके अंदर यहां पर वेल्डिंग लगातार होती जा रही है और एक ज्वाइंट बन रहा है जिसको आप लीक प्रूफ ज्वाइंट बोलेंगे, ताकि इसके अंदर कोई भी लीकेज ना हो। अगर आप पूरी डिटेल देखना चाहते हैं तो आपको नीचे दिए हुए लिंक के ऊपर क्लिक करना पड़ेगा। थैंक यू सो मच।